छींकते समय अगर आंखें खुली है तो क्या वे बाहर आ सकती है? जब हम छींकते हैं तो हमारे शरीर में एक बहुत तेज रिफ्लेक्शन एक्टिव हो जाता है। छींक दरअसल नाक के अंदर किसी धूल, एनर्जी या जलन की वजह से आती है। जैसे ही छींक आती है हमारे दिमाग का स्निज सेंसर एक्टिव हो जाता है और वो एक साथ कई मसल्स को सिग्नल भेजता है। इसी दौरान आंखें की मसल भी सिकुड़ जाती है जिससे आंखें अपने आप बंद हो जाती है। लेकिन क्या आंखें खुली है तो क्या वो बाहर निकल जाएंगी? नहीं, ये सिर्फ एक मिथक है। आंखें बंद होना सिर्फ एक सुरक्षा रिफ्लेक्शन है। ऐसे ही मजेदार साइंस फैक्ट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करो।